لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أهلي وسلام لأهلها. أما بعد، فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام: بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اجعلني فيه محبا لأوليائك ومعاديا لأعدائك. حضرات اكرامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماه مبارك رمضان کی آج 25वीं تاریخ کی دعا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی دعا ہر اس انسان کے لیے خاص ہے کہ جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور جس کا اعتقاد اور ایمان آخرت اور روز قیامت اور بہشت اور دوزخ کے اوپر ہے. اس لیے کہ آج کا جو مسئلہ ہے وہ قیامت میں کام آنے والا مسئلہ ہے. یہاں پہ جو انسان کرے گا وہی جو ہے وہ کیا ہے، روز محشر اس کے سامنے آئے گا. البتہ ہر اعمال کے لیے، مگر ہماری زندگی میں دو عمل اور بھی ہیں کہ جو انتہائی مؤثر ہوتے ہیں اس دنیا کے لیے جس کو قیامت کی دنیا کہا جاتا ہے یا جو محشر ہے. ان میں سے ایک چیز کا نام ہے محبت اور دوسری چیز کا نام ہے عداوت اور دشمنی. آج کی سادہ زبان میں اگر اسے کہنا چاہیں تو تولا اور تبرہ بھی کہہ سکتے ہیں، جو دین کی زبان ہے. یہ وہ عمل ہے کہ جو کسی بھی انسان کو قیامت میں اس کا صحیح مقام دلا سکتا ہے. یہ دعا جو آپ کی خدمت میں، اس کا پہلا فقرہ آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعلنی فیہ محبا لأولیائک ومعادیا لأعدائک. ترجمہ یہ ہے کہ پروردگارہ ہمیں اپنے اولیاء اور اپنے محب افراد، پسندیدہ افراد سے محبت کرنے میں اپنی مدد فرما، اور وہ کہ جو تیرے دشمن ہیں ان سے دشمنی کرنے میں مدد فرما. خوب توجہ دیجیے گا. خدایا، اس روز جو تیرے پسندیدہ اور محبوب بندے ہیں ان سے محبت کرنے میں ہماری مدد فرما، اور جو لوگ تیرے جو ہے وہ کیا ہے نافرمان بندے ہیں، تیرے دشمن ہیں، تیرے ناپسندیدہ بندے ہیں، ان سے دشمنی کرنے کی توفیق عنایت فرما. یقیناً یہ دونوں جو ہے وہ مسئلے اہم ہیں، محبت بھی اور عداوت بھی. خوب، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا محبت اور عداوت میں خدا جو ہے وہ کسی کی مدد کر سکتا ہے یا خدا سے مدد مانگی جا سکتی ہے؟ عموماً بے شک خدا سے مدد مانگی جا سکتی ہے اور خدا مدد کرے گا بھی اور کرتا بھی ہے، بشرطے کہ یہ کام جو ہے کیا خدا کے لیے ہو. ٹھیک ہے، بشرطے کہ یہ کام خدا کے لیے. غور سے سنیے گا، بے شک خدا محبت اور عداوت میں کیا ہے ہماری مدد کر سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ ہماری محبت اور عداوت کیا ہے خدا کے لیے ہو. روایتوں میں ہے کہ خدا کے لیے محبت کرو اور خدا کے لیے کیا ہے دشمنی کرو. کسی سے پیار کرو تو خدا کے لیے، کسی سے کیا ہے بغض رکھو تب بھی خدا کے لیے. کسی سے محبت کرو تب بھی خدا کے لیے، اور کسی سے جو ہے کیا نفرت کرو تب بھی خدا کے لیے. یا نہ یہ کہ جو ہے وہ حالات اور جو ہے وہ کیا ہے مواقع دیکھ دیکھ کر کے جو ہے وہ کسی سے محبت کسی سے نفرت، نہیں. معیار بنایا انسان کے خدا کے لیے محبت اور خدا کے لیے جو ہے کیا ہے نفرت. حبا للہ بغضا للہ، اللہ کے لیے کیا ہے کسی سے محبت اور اللہ کے لیے ہی کسی سے بغض. ٹھیک ہے، تو بے شک اگر کوئی شخص اللہ کے لیے محبت کرے اور اللہ کے لیے ہی کسی سے بغض کرے گا تو اس امر میں اللہ حتمن اس کی کیا ہے مدد کرے گا، حتمن مدد کرے گا. اس سلسلے میں روایتیں موجود ہیں کہ جو ہے وہ خدا کے لیے حب اور خدا کے لیے بغض. ٹھیک ہے، یعنی خدا کے لیے ہی کسی سے دوستی اور خدا کے لیے ہی کسی سے دشمنی. اس سلسلے میں خدا بھی کیا ہے مدد کرتا ہے. خدا کے لیے دوستی یعنی صاحبان ایمان و صاحبان کردار و صاحبان با تقویٰ سے جو ہے وہ کیا صاحبان تقویٰ سے محبت کرنا.
बेशक अल्लाह इस मसले में इंसान की मदद करेगा और करता भी है। या मसलन जो है वो क्या है, वो लोग के जो खौफ खुदा से आरी हैं, वो लोग के जो बदकिरदार हैं, वो लोग के जो बेतकवा हैं, वो लोग के जो बेईमान हैं, उनसे क्या है नफरत करना। बेशक अल्लाह इस मसले में भी क्या है इंसान की मदद करता है और करेगा और करता रहा है। बेशक जो है वो किसी से अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए नफरत जो है वो मैदान महशर में इंसान का मर्तबा तय कर सकती है। जो जिसका जो है वो क्या है मुहिब होगा, या ये बात भी रिवायतों में मौजूद है कि अगर कोई शख्स किसी के अमल से अगर अच्छा अमल करता है कोई और उसके अच्छे अमल से कोई खुश होता तो अल्लाह जो क्या है उस अच्छे आदमी के साथ उसे मशहूर करेगा। या ये कि इसका बरअक्स अगर कोई आदमी जो है किसी के बुरे अमल पे खुश होता है तो अल्लाह जो है वो उसी के साथ मशहूर करेगा। ये रवायतें मौजूद हैं, इस सिलसिले में रवायतें मौजूद हैं कि अगर कोई शख्स किसी के अच्छे अमल से खुश होता है तो अल्लाह जो है वो क्या है उसको उसी के साथ मशहूर करेगा कयामत में। और जो कोई जो है वो अल्लाह के लिए बुग्ज करेगा किसी से तो अल्लाह जो है वो क्या है उसी के साथ मशहूर करेगा। तो होप और बुग्ज जो है वो अल्लाह के लिए। हमें अगर किसी का अच्छा अमल पसंद आया तो हम उस अच्छे इंसान के साथ मशहूर होंगे। अगर हमें किसी का बुरा अमल पसंद आया या बुरे जो है वो इंसान का कोई अमल हमको पसंद आया तो हम उस बुरे इंसान के साथ मशहूर होंगे कयामत में। ये बात साबित है और रिवायतों में ये बात मौजूद है। लिहाजा किसी से दोस्ती करने में, किसी से दुश्मनी करने में इस बात का ख्याल रहे कि हम खुदा के लिए कर रहे हैं या अपने मफाद के लिए कर रहे हैं या किसी और के लिए कर रहे हैं। तो ऐसा भी होता है, ट्रायंगल बन जाता है। अगर ट्रायंगल बना करके जो है वो किसी से मोहब्बत कर रहे हैं तब भी जो है वो क्या है नुकसान है, अगर किसी से जो है वो नफरत कर रहे हैं तब भी नुकसान है। सिर्फ और सिर्फ खुदा, ट्रायंगल नहीं होना चाहिए इसमें। ठीक है, बहुत सारे लोग जो है वो क्या है माविया को बुरा समझते थे उस दौरान में, अमरियास को बुरा समझते थे, लेकिन फिर भी क्या है अमरियास और माविया के साथ होते थे। क्यों? इसलिए कि वो सिर्फ मौला अमीरुल मोमिनीन से बहुत करते थे, उनसे नहीं मिलना चाह रहे थे। क्यों? इसलिए कि मौला अमीरुल मोमिनीन की जिंदगी जो है वो क्या है अलग थी, सादा थी, दूसरे हिसाब किताब की जिंदगी थी। तो चूंकि मौला अमीरुल मोमिनीन की लाइफ स्टाइल जो है वो क्या लोगों को पसंद नहीं आती थी, इसलिए उनको छोड़ करके जो है वो माविया की तरफ, इसलिए अली से बोझ था। तो जो है वो माविया की मोहब्बत जो है वो क्या है सिर्फ माविया से जो है वो क्या है इश्क के बिना पर नहीं करते थे लोग, मौला अली के जो है वो बोझ में करते थे, क्योंकि अली उनको पसंद नहीं थे। अली अपने मिजाज के लिहाज से नहीं पसंद थे, अली अपने मिजाज के एतबार से नहीं पसंद थे। बहुत सारे लोगों को अली का मिजाज नहीं पसंद था, तो क्या है खासे ना खासे माविया के पास जाते थे। अगर माविया की जो है वो क्या दुश्मनी साबित हो या ना हो, दोस्ती साबित हो या ना, मगर अली से दुश्मनी साबित हो जाए। ठीक है, तो ऐसा बहुत होता रहा है तारीख में और शायद आज भी ऐसा हो रहा हो, हमारे माशरे में भी हो सकता है हो रहा हो, ये ट्रायंगल बना हुआ हो मोहब्बत और जो है वो क्या है नफरत का। कि जहां लोग जो है वो क्या है उसी तरह जैसे माविया की जो है बुराइयों को जानने के बावजूद उसके साथ होते थे, इसी तरीके सोच सकते आज के जमाने में भी हमारे आसपास ऐसा हो रहा हो। ये सारा जो है वो क्या है निजाम है जन्नत और जहन्नम में जाने के लिए। अगर जो है वो औलिया खुदा से मोहब्बत हो तो जन्नत है, अगर जो है वो क्या है आदाए खुदा से जो है वो क्या बोझ है तो जन्नत है, लेकिन अगर इसका बरक्स हो जाए तो क्या जहन्नम है। ठीक है, एक शख्स इमाम बाकर हजरत इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत में आता है और कहता है कि मौला जो है वो मैं अहले बहिश्त में हूँ या अहले दोजख में। फरमाया अपने दिल की तरफ ध्यान दो, अपने दिल की तरफ मुतवज्जे हो, देखो कि अगर तुम जो है वो अहले एतआद को मुती हो, फरमा बरदार लोगों को दोस्त रख रहे हो, उनसे मोहब्बत कर रहे हो, तो तुम बहिश्ती हो जन्नती हो। अगर नाफरमान लोगों को, गुनाहकार लोगों को, बदकार लोगों को दोस्त रख रहे हो तो फिर समझ लो कि जहन्नमी हो जन्नती नहीं हो।
रवायत मौजूद है। तो कोशिश करें हम लोग कि इताअत गुजार लोगों को क्या है, दोस्त बनाएं, इताअत गुजार से मोहब्बत करें, फरमा बरदार से मोहब्बत करें, नेक लोगों से मोहब्बत करें, बद किरदारों से नहीं, बेईमानों बेतकवा अफराद से नहीं। इसलिए कि यही तय करेगा हमारा जन्नत और जहन्नम में जाना, यही हमारी जो है क्या है मोहब्बत, और यही हमारी अदावत तय करेगी। अगर हमारी मोहब्बत इताअत गुजारों से है, फरमा बरदारों से है, तो यकीनन जन्नत है, पांचवें इमाम की हदीस के बना पर, या इसके अलावा दीगर हदीस में भी बातें मौजूद है। और अगर जो है वो हमारी दोस्ती जो है वो अहले इस्यान हो, बेईमान हो, बेतकवा हो, बद किरदार हो, बद अफआल से है, तो हमारी किस्मत में क्या है, जहन्नम है। इसलिए हमें उसी के साथ मशहूर होना होगा। अच्छे से मोहब्बत करेंगे, अच्छे के साथ मोहब्बत करेंगे तो अच्छे के साथ मशहूर होंगे, बुरे के साथ जो है वो क्या है मोहब्बत करेंगे तो बुरे के साथ मशहूर होंगे। मुसन्नन बिसुन्नत खातम अंबिया, एक माबूद तेरे अंबिया की सुन्नत पर अमल करने की क्या है, तौफीक दे। यानी जो भी जो है वो उन्होंने तेरी तरफ से पैगामात पहुँचाए हैं, जो वाजिबात थे उन पर अमल की तौफीक दे, जो मुस्तहबात थे उन पर अमल पैरा होने की तौफीक इनायत फरमाए, या जो मकरूहात हैं उनसे बचने की तौफीक दे, जो मुहर्रमात हैं उनसे बचने की तौफीक दे। अंबिया का काम यही था, वो वाजिबात को पहचानवा रहे थे, वो मुहर्रमात को पहचानवा रहे थे, वो मकरूहात को पहचानवा रहे थे, ठीक है, वो मुस्तहबात को पहचानवा रहे थे। तो यानी जो है वो मारूफ की तरफ जाना और मुनकर से क्या है दूर रखना अपने आप को। सुन्नत अंबिया यही है कि बुरे लोगों से और बुरी चीजों से नफरत की जाए। अब इसके लिए जो कुछ भी कुर्बानी देनी पड़े उसके लिए इंसान को आमादा रहना चाहिए, जो भी कुर्बानी दे इसके लिए आमादा रहना चाहिए आदमी को। लेकिन जो है वो क्या है, दोस्ती तो अच्छों से और बुरी बुराई जो है वो क्या है बुरों से, दुश्मनी बुरों से, किसके लिए, अल्लाह के लिए। ऐसा इंसान क्या है, जन्नती है, बेशक जन्नती है, बेशक जन्नती है। ठीक है, आखिरी जुमला आज का, या आसम कुलूब नबीयीन, ऐ नबियों के कुलूब को महफूज रखने वाले, उनकी हिफाजत करने वाले। खुदा जो है वो क्या है, अंबिया के कुलूब की मुहाफजत करता था। अल्लाह ने अंबिया के कुलूब की मुहाफजत की, उन्हें उनके कुलूब को बचाया है, इसलिए उन्हें मासूम बनाया है। अलबत्ता यहां पर जो है वो सिर्फ और सिर्फ अंबिया के कुलूब को क्या है महफूज करने की गुफ्तगू है, लेकिन दर हकीकत कुछ और ऐसे फराद भी हैं कि जिनके अल्लाह ने जो है सिर्फ कुलूब के सिलसिले में नहीं बल्कि उनके पूरे किरदार की जो है वो मुहाफजत का वादा किया है और उनके पूरे किरदार की मुहाफजत की, उन्हें भी मासूम बनाया, लेकिन जब आला दर्जे का मासूम बनाया, महफूज अनिल खता बनाया है, गुनाहों से मुबर्रा और मुनज़्ज़ा और पाक और पाकीज़ा बनाया है। वो कौन है, वो रसूल और आले रसूल है, जिनको अल्लाह ने जो है वो क्या है सिर्फ उनके कुलूब को ही नहीं बल्कि उनके सारे किरदार को, उनके सारे अफ़आल को, उनके सारे जो क्या है अमाल को अल्लाह ने महफूज रखा है, साहिब इस्मत बनाया उन्हें हर एतबार से, उन्हें मासूम बनाया है हर लिहाज से। इसलिए जाहिर सी बात है कि अब उनकी इत्तबा जो क्या है, क्योंकि वो हर लिहाज से मासूम हैं, अल्लाह की तरफ से जो है वो महफूज महसूब होते हैं, लिहाजा क्या है उनकी इताअत हर बंदे के ऊपर वाजिब है, हर बंदा उनकी इताअत करे, उनकी फरमाबरदारी करे, उनकी पैरवी करे। बस इसी का नाम तवल्ला है, बस इसी का नाम तवल्ला है। दीन में जो है वो क्या है उसकी बुनियाद के सिलसिले में जो गुफ्तगू की गई, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी दो एक बातें, ठीक है, ने इरशाद फरमाया के बुनियल बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बुनियल इस्लाम अला खमसति अशिया अस्सलातु वज़्ज़कात والحج والصوم والولاية। फरमाया कि अल्लाह ने इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों के ऊपर रखी है, नमाज, ज़कात, हज, रोज़े और विलायत। विलायत यानी क्या है, मोहब्बत करना औलिया इलाही से, बंदगान खास से और खासान खुदा से,
जो अल्लाह की नजर में महबूब है उनसे क्या है मोहब्बत करना, जो अल्लाह की नजर में मोहतरम है उनसे क्या है मोहब्बत करना। इसी का नाम तवल्ला है, इसी को विलायत कहा जाता है, और ये अहम मसला है। दूसरी रवायत में भी है कि पूछा गया कि साहब मौला से पूछा कि बताइए कि जो है वो क्या मर्तबा है विलायत का, तो फरमाया कि जो है वो सारी चीज़ें जो है वो क्या है बुनियाद है दीन की, और इन सारी चीज़ों की जो बुनियाद है वो विलायत है। यानी अगर जो है वो विलायत की बुनियाद कमज़ोर हो जाए तो दीन की इमारत क्या है रुक नहीं सकती, टिक नहीं सकती। ज़्यादा जो है वो औलिया इलाही से मोहब्बत करना, हद दर्जा मोहब्बत करना, देखा एक बेहतरीन अमल है ये विलायत का, मोहब्बत का तवल्ला जो एक बेहतरीन अमल है। और बेशक उसी तरह जो है वो क्या है तबर्रा भी बेहतरीन अमल है, लेकिन अगर उन शरायत के साथ अंजाम पाए कि जिन शरायत के लिए मासूम अलैहि सलातो वसलाम ने हमको आपको क्या है पाबंद किया है। तवल्ला जो है मसलन अगर शरायत के साथ अंजाम दिया जाए तो खूब, और जो है वो अगर तबर्रा भी जो है वो उन शरायत के साथ जो दीन ने जो है वो बयान की हैं बहुत बेहतर। अब यहाँ पे जाहिर सी बात है मौका नहीं है, शायद वक्त भी तमाम होने को है। वही तवल्ला तबर्रा पे जो है वो कई साल पहले हमारा एक पूरा अशरा मौजूद है इस सिलसिले में कि क्या हैसियत कुरान और रवायात से तवल्ला तबर्रा की, बस एक दो बातें अर्ज कर दें। इस सिलसिले में बहुत सारे वाकयात बहुत सारी रवायतें मौजूद हैं तवल्ला तबर्रा के सिलसिले में कि कितना है, मैं ये बस इतना अर्ज कर दें कि ये फुरूए दीन में शामिल है। नमाज रोज़ा व हज व ज़कात व खुमस की फहरिस्त में तवल्ला तबर्रा भी है, बशर्ते के ये तवल्ला वैसे अंजाम दिया जाए जैसे मासूमीन चाहते हैं, ये तबर्रा उस तरह से अंजाम दिया जाए जिस तरह मासूमीन हमसे मुतालबा करते हैं। ठीक है, याद रखें ये तवल्ला तबर्रा क्या है कोई नई चीज़ तो है नहीं, ये भी उतनी ही पुरानी चीज़ है जितनी पुरानी नमाज है। ये तवल्ला तबर्रा जो है वो उतनी ही पुरानी जो है वो इबादत है जितनी पुरानी जो है वो इबादत रोज़ा है या हज खुमस ज़कात व जिहाद है। फुरूए दीन में जितनी पुरानी चीज़ें जो है वो इसके अलावा हैं उतनी जो है वो क्या है पुरानी कदीमी और मोतबर तवल्ला तबर्रा भी है। लिहाजा इसके अंजाम में भी कोताही नहीं होनी चाहिए, इससे भी अदा करने में कोताही नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि ये चीज़ वो है कि जो हमको इस दुनिया में भी अल्लाह और रसूल और जो है वो आले रसूल से नज़दीक करती है, और अगर वाकई तवल्ला तबर्रा हो उन शरायत के साथ के जो शरायत बयान किए गए हैं तो आखिरत में भी हमें अल्लाह रसूल और आले रसूल से नज़दीक करेगा। ऐसे बहुतेरे वाकयात मौजूद हैं, बहुतेरी रवायतें मौजूद हैं जिनका जो है बयान करने के महल नहीं है। बस ये याद रखें कि इनसे भी मोहब्बत जो है वो क्या है खालिसन लिल्लाह, इनके दुश्मनों से नफरत भी क्या है खालिसन लिल्लाह, नहीं है कि जो अपने मफाद के लिए जो है वो किसी अहले बैत के जो है वो चाहने वाले से अपने मफाद के लिए मोहब्बत करना या जो है वो अहले बैत के किसी जो है वो दुश्मन से अपने मफाद के लिए मोहब्बत करना, बल्कि जो है वो इनके दुश्मन से भी अगर बुग्ज़ रखा जाए तो अल्लाह के लिए, और इनसे मोहब्बत की जाए इनके दोस्तों से मोहब्बत की जाए तो वो भी अल्लाह के लिए। यही मोहब्बत और यही अदावत जो है वो क्या है अल्लाह की बारगाह में बेहतरीन अमल है। इसे हो सकता है कि हमारे सामईन व नाज़रीन बहुत मुख्तसर समझते हैं तवल्ला तबर्रा, लेकिन हम ये कहेंगे कि अपने मुखातबीन से कि जो लोग इसको बहुत हल्का तसव्वुर करते हैं वो गलती कर रहे हैं। तवल्ला तबर्रा क्या है, दीन का अहम सुतून है, दीन की अहम इबादत का नाम है, बड़ी जिम्मेदारी है। इस अमल से बेहतर कोई अमल हो ही नहीं सकता है बशर्ते कि अल्लाह के लिए हो, चाहे मोहब्बत हो या बुरे लोगों से अदावत हो। आइए हम सब अपने आप को टटोलते हैं, अपना तजिया करते हैं कि क्या हम किसी से मोहब्बत कर रहे हैं तो अल्लाह के लिए कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, किसी से नफरत कर रहे हैं तो वो भी अल्लाह के लिए कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, या सिर्फ ये कि जो किसी को खुश करने के लिए।
या अपनी जज्बात, अपने जज्बात के तसल्ली के लिए, सिर्फ अपने जज्बात के तसल्ली के लिए कर रहे हैं, तो फिर बेकार है। शैतान जो है वो क्या है, कारगर है यहां पर। लेकिन वाकई अगर जो है वो अदावत और मोहब्बत दोनों अल्लाह के लिए, तो समझ लीजिए कामयाब है। तो कोशिश करें हमारी जो भी जो मोहब्बत हो किसी से, वो भी अल्लाह के लिए हो, और हमारी दुश्मनी भी हो तो वो अल्लाह के लिए हो। अब इसमें चाहे हमारा मफाद जो है वो क्या है, खतरे में हो या जो है वो बचा रहे, इससे फर्क नहीं पड़ता है। अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के लिए मोहब्बत, और क्या है, अल्लाह के लिए नफरत। बड़ी दौलत है जिसे हासिल हो जाए गया है, उसकी मुश्किल आसान है। कोशिश करें हम सब क्या, अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत करें, और अल्लाह के लिए ही क्या है, किसी से अदावत करें। बशर्ते क्या, ये ध्यान भी रहे कि जज्बात की तसल्ली के लिए, अपने को बड़ा दिखाने के लिए, किसी को नीचा दिखाने के लिए ये गलती ना कर बैठे कि जो मामला बरक्स हो जाए, कि जिससे मोहब्बत करनी चाहिए तो उससे अदावत कर लें, जिससे अदावत करनी चाहिए तो उससे मोहब्बत कर लें। ऐसा हो जाता है बस औकात, क्योंकि इंसान जो है क्या, अपने हवाए नफ्स का ताबे है। जब खुदा का ताबे होगा तब ये तशखीस उसके लिए आसान हो जाएगी, ये मुशख्खस करना उसके लिए आसान हो जाएगा हम क्या कर रहे हैं। लेकिन अगर जो है वो हवाए नफ्स का ताबे है तो उसके लिए मुश्किल हो जाती है ये तशखीस कि वो वाकई क्या कर रहा है, उसे भी नहीं पता होता है। दुआ करें अल्लाह हम सबको क्या है, जिसकी भी मोहब्बत हमारे दिल में दे वो अपने लिए दे, और जिससे भी अदावत और दुश्मनी दे अपने लिए दे, जो उसकी नजर में मोहतरम हो उनसे मोहब्बत की तौफीक दे, जो उसकी नज़र में क्या है मग़ज़ूब है अल्लाह उनसे क्या है गज़बनाक होने की तौफीक इनायत फरमाए। आइए इन्हीं जो है वो नूरानी कलमात के साथ रुख़सत लेते हैं। परवरदिगार तुझे आसम मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारी इन दुआओं को कबूल फरमा। महबूब तुझे आसम मोहम्मद और आले मोहम्मद का माह मुबारक रमज़ान के आखिरी अय्याम आ गए, हमारी इबादतों को, हमारी तिलावतों को, हमारी नमाज़ों को, हमारी जो रियाजतों को, हमारी तस्बीहों को, हमारे अधिकार को मेरे महबूद शरफ़ कबूलियत अनायत फरमा। जिन लोगों ने दुआ की इल्तमास की उनकी दुआओं को कबूल फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वास्तव मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारे मरीजों को शफा कामिला और आजला इनायत फरमा। हमारे मरहूमिन की मगफरत फरमा। उन्हें जवार हजरात मासूमिन अलैहिस्सलाम में जगह करामत फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वास्तव मोहम्मद और आले मोहम्मद का परचम सलाम को सरबलंद फरमा। परचम कुफ्र शिर्क नफाक नबूद फरमा। महबूद तुझे वास्तव मोहम्मद और आले मोहम्मद के मुतदय्यन अफराद की मुहाफ़ज़त फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वास्तव मोहम्मद और आले मोहम्मद का जिससे मोहब्बत करें तेरे लिए मोहब्बत करें, जो तेरे औलिया उनसे मोहब्बत करें, जो तेरे आदा है, जो तेरे जो है वो दुश्मन है मेरे महबूद उनसे हम दुश्मनी कर सके। महबूद तुझे वास्तव मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारे ज़माने के इमाम, हमारे साहब वली नेमत, हमारे मौला और आका के दौर में ताजिल फरमा। हम सब को उनके मुखलिस आवान अंसार में शुमार फरमा। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।